जो हम आगे वर्ड्स देख रहे हैं वो हमारे सामने है। पहला हम वर्ड पढ़ रहे हैं एस्ट्यूट क्या होता है। हम देख सकते हैं कि नवाज शरीफ के साथ एस्ट्यूट लिखा हुआ है। एस्ट्यूट क्या होता है? वो आदमी जो बहुत चालाक है उसको एस्ट्यूट बोलते हैं। और दूसरा हम ये देख रहे हैं कि ये मीटिंग किस किस की है। मनमोहन सिंह और नवाज शरीफ के बीच मीटिंग चल रही है और मनमोहन सिंह जी क्या बोल रहे हैं कि हमें पाकिस्तान से युद्ध नहीं करना, हमें प्रॉक्सिमिटी चाहिए। प्रॉक्सिमिटी का मतलब होता है निकटता, नज़दीकी। और जो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो पिवोट है, जो केंद्र बिंदु है, वो है कश्मीर। और अगर इस मुद्दे को ना सुलझाया गया तो ये एक पैरल बन जाएगा। पैरल का मतलब होता है कष्ट, संकट। और हम ये देख सकते हैं नीचे क्या लिखा हुआ है। हमारा वर्ड है इंसर्जेंट। और ये पाकिस्तान से क्या कर रहे हैं, लोग भारत में एंटर करते हैं, आतंकवादी जो कि इंसर्जेंट होते हैं, यानी कि देशद्रोही या घुसपैठिए। जो बाहर से आकर हमारे देश में घुसपैठ करता है उसको इंसर्जेंट बोलते हैं। और ये पूरे कंट्री में फैल जाते हैं। ट्रैवर्स करने को बोलते हैं फैल जाना, फैला होना। तो ये हमने कुछ वर्ड्स किए हैं। पहला वर्ड हमने किया है एस्ट्यूट, दूसरा वर्ड हमने किया है प्रॉक्सिमिटी, तीसरा वर्ड है पिवोट यानी कि केंद्र बिंदु, फोर्थ हमारा वर्ड है पैरल यानी कि कष्ट या संकट। फिर हमने इस इंसर्जेंट पढ़ा यानी कि देशद्रोही या घुसपैठिया। ट्रैवर्स का मतलब फैला होना। विल कंटिन्यू मोर ऑफ द vocab in our next lectures. Thank you.